दोस्तों, एक लड़की जॉब पाने के लिए अपने चेस्ट में फ्रूट का यूज़ करती है ताकि वो हॉट और सेक्सी लगे और जॉब जल्दी मिल जाए, और साथ ही साथ अपने फ्रेंड से भी बात कर रही थी। फिर वो इंटरव्यू के लिए निकल जाती है। कंपनी मालिक उसकी जॉब प्रोफाइल देखकर कहता है, अच्छा है प्रोफाइल तो, लेकिन आपने फ्रूट यूज़ क्यों कर रखे हैं? तो लड़की कहती है, आपको कैसे पता चला? तो मालिक कहता है, तुम्हारे फ्रेंड ने कॉल करके बताया और कहा कि स्किल के बेसिस पर जॉब देना, फिजिक के बेसिस पर नहीं। उसने फ्रूट यूज़ किए हैं। तो लड़की कहती है, सर मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे लगा कि अच्छे फिजिक से जॉब मिलेगी। तो मालिक कहता है, मैं सिर्फ स्किल देख के जॉब देता हूँ, आपको ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इस जॉब के लिए एलिजिबल हैं। लड़की खुश हो जाती है और चली जाती है। कमेंट करके बताएं कि कहानी कैसी लगी, और लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।